एक बार एक बिल्ली का बच्चा बर्फ में फंस जाता है। तभी वहां पर एक खरगोश आ जाता है। वह खरगोश उस बच्चे को अपने साथ लेकर चला आता है और उसकी खूब सेवा करता है। कुछ दिनों बाद बच्चा बिल्कुल सही हो जाता है। खरगोश बिल्ली को मछली पकड़कर खिलाता है। दोनों साथ में सोते हैं और बहुत खुश रहते हैं। एक दिन दोनों मार्केट में घूमने जाते हैं। तभी बिल्ली के बच्चे को एक औरत अपने साथ लेकर चली जाती है। खरगोश अकेला हो जाता है। उसको बिल्ली के बच्चे की बहुत याद आती है। एक दिन बिल्ली का बच्चा अपनी मालकिन को छोड़कर अपने दोस्त खरगोश के पास वापस लौट आता है। दोनों काफी खुश हो जाते हैं और साथ में रहने लगते हैं।